Hello class UKG. Today we will teach you English vowel U. Students, आज हम इंग्लिश में vowel U पढ़ेंगे। इसके पहले मैंने आपको इंग्लिश में A, E, I, O ये मैंने आपको कंप्लीट करवा दिया है, पढ़ा दिया है। कितने वॉवेल होते हैं? 5 वॉवेल होते हैं। इसमें से मैंने आपको 4 वॉवेल ऑलरेडी कंप्लीट करवा दिया है। आज हम क्या पढ़ेंगे? वॉवेल यू पढ़ेंगे। चलिए पढ़ते हैं। सबसे पहले हम ये देखेंगे और इसमें समझेंगे कि जो यू साउंड होता है, वॉवेल यू होता है, इससे कौन सी किस मात्रा की आवाज़ निकलती है। तो वॉवेल यू से बच्चों आ, छोटा आ जो होता है, ये छोटा आ, इसी की आवाज़ निकलती है। यू साउंड से आ की आवाज़ निकलती है। चलिए पढ़ के देखते हैं। तो सबसे पहले हम फर्स्ट रो में पढ़ेंगे C U P, कप। तो आप ध्यान से सुनिएगा, कप। देखिए C U P, कप पढ़ते हैं। तो कप, आ की आवाज़ निकल रही है ना इसमें। तो यू साउंड से बच्चों आ की आवाज़ निकलती है। कप को हम कप भी बोलते हैं और बहुत से लोग प्याला भी बोलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है P U P, पप। पप मीन्स डॉग का बेबी जो होता है उसको हम पप बोलते हैं, पपी बोलते हैं। और इसकी जो हिंदी होती है, इसको आप हिंदी में कुछ लोग गाँव में जो पिल्ला होता है, पिल्ला बोलते हैं। पप मीन्स पिल्ला या कुत्ते का बच्चा। नेक्स्ट वर्ड है B U S, बस। बस मीन्स बस। एंड सेकेंड रो में पढ़ेंगे M U G, मग। मग मीन्स मग, जो हम जिससे हम नहाते हैं, जो हम बाथिंग में यूज़ करते हैं, इस मग को। एंड सेकेंड वर्ड है J U G, जग। जग मीन्स जग। इस जग से क्या करते हैं? इस जग से हम पानी देते हैं, पानी पीते हैं। और लास्ट वर्ड क्या है? सेकेंड रो का जो लास्ट वर्ड है ये क्या है? R U G, रग। रग मीन्स क्या होता है बच्चों? पायदान। यहाँ पर देखिए इसका जो रग का जो पिक्चर है, तस्वीर है, ये बिल्कुल मैट के जैसा ही लग रहा है, चटाई के जैसा ही लग रहा है, क्योंकि मैट मीन्स चटाई होता है। तो लेकिन ये मैट नहीं है। जो मैट होता है बच्चों, वो थोड़ा सा जो उसकी साइज़ होती है, उसका आकार होता है, बड़ा होता है। लेकिन जो रग होता है, उसकी जो साइज़ होती है, आकार होता है, क्या होता है? छोटा होता है। और रग का हम इस्तेमाल, रग का जो यूज़ करते कहाँ करते हैं? डोर मैट, जिसको डोर मैट भी बोलते हैं, जो दरवाजे के सामने, दरवाजे पर रखा रहता है, उसको बोलते हैं रग। एंड थर्ड रो में पढ़ेंगे। थर्ड रो का जो हमारा फर्स्ट वर्ड है क्या है? S U N, सन। सन मीन्स सूरज। सेकेंड वर्ड है G U N, गन। गन मीन्स बंदूक। नेक्स्ट है B U N, बन। बन मीन्स पाव। अब देखते हैं हम लास्ट रो में। लास्ट रो का जो हमारा फर्स्ट वर्ड है T U B, टब। टब मीन्स टब, जिसमें हम लोग पानी भरते हैं और नहाते हैं टब से। नेक्स्ट है N U T, नट। नट मीन्स मूंगफली। लास्ट वर्ड क्या है? H U T, हट। हट मीन्स झोपड़ी। ये झोपड़ी होता है बच्चों, ये घास फूस और मिट्टी से बना हुआ जो घर होता है, इसे क्या कहते हैं? हट कहते हैं इंग्लिश में, और हिंदी में झोपड़ी कहते हैं। तो स्टूडेंट्स, अभी तक हमने आपको वॉवेल यू पढ़ाया है पिक्चर के साथ। अब इसके बाद देखिए हम नेक्स्ट पेज पर पढ़ेंगे विदाउट पिक्चर। विदाउट पिक्चर हम यहाँ पर कुछ वर्ड्स पढ़ेंगे वॉवेल यू के। चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट जो रो है, फर्स्ट रो में लिखा है यू जी। यू जी, अग। अग से, यू जी से बनने वाले कुछ यहाँ नीचे वर्ड्स दिए गए हैं, जिनको हम पहले रीडिंग करेंगे, इसके बाद इसकी हम मीनिंग जानेंगे। चलिए देखते हैं। फर्स्ट वर्ड क्या है? R U G, रग। M U G, मग। D U G, डग। J U G, डग, सॉरी जग। T U G, टग। B U G, बग। तो अब देखते हैं स्टूडेंट्स, ये सारे हमने यू जी से बनने वाले वर्ड्स को हमने रीड कर लिया, पढ़ लिया। अब इसके बाद इसकी मीनिंग देखते हैं। तो मैंने आपको बताया ही था कि R U G, रग। रग को क्या बोलते हैं? पायदान बोलते हैं। और इसकी जो साइज़ होती है, इसका आकार होता है, वो मैट की अपेक्षा थोड़ा छोटा होता है। एंड नेक्स्ट क्या है? M U G, मग। इसको भी मैंने बताया अभी पीछे आपको। मग मीन्स होता है मग, जिससे हम लोग नहाते हैं। एंड नेक्स्ट वर्ड है हमारा D U G, डग। डग मीन्स खोदा। डग मीन्स होता है स्टूडेंट्स खोदा। डग की जो हिंदी मीनिंग होती है, इसको क्या बोलते हैं? खोदा।
एंड नेक्स्ट क्या है, JUG, जग। जग मीन्स होता है जग, इसको मैंने आपको बताया था, अभी पिक्चर पीछे देखे थे हम। एंड नेक्स्ट क्या है, TUG, टग। टग मीन्स क्या होता है बच्चों, खिंचाव, या फिर कह सकते हैं किसी को हम बल से, ताकत से खींचना, या फिर खिंचाव भी बोल सकते हैं। टग मीन्स होता है खिंचाव। लास्ट वर्ड क्या है, BUG, बग। बग मीन्स होता है खटमल, ये एक तरीके का कीड़ा होता है, इंसेक्ट होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं इंग्लिश में, बग बोलते हैं। अब देखते हैं हमारा जो सेकंड रो है, UM, इससे बनने वाले कुछ यहाँ वर्ड्स दिए गए हैं, तो पहले इसको हम रीड करेंगे। क्या है, SUM, सम, MUM, मम, YUM, यम, GUM, गम, DRUM, ड्रम, HUM, हम। अब इसकी मीनिंग देख लेते हैं। SUM, सम। सम मीन्स क्या होता है, चुप्पी या चुपचाप भी बोल सकते हैं। मम मीन्स क्या होता है, चुप्पी, जब कोई शांत रहता है, चुप रहता है, नहीं बोलता है, तो उसके लिए हम बोलते हैं मम वर्ड का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट क्या है, YUM, यम। यम मीन्स होता है यम। एंड नेक्स्ट है GUM, गम। गम मीन्स गोंद, जो चिपकाया जाता है, जब कोई कॉपी या कुछ कोई पेज फट जाता है तो उसी को क्या करते हैं, जो गम से हम चिपकाते हैं गोंद, उसी को क्या बोलते हैं, गम। नेक्स्ट है DRUM, ड्रम। ड्रम मीन्स ढोल या बाजा। एंड नेक्स्ट क्या है बच्चों, HUM, हम। हम मीन्स क्या होता है, गुंजन, या फिर कह सकते हैं भनभनाहट, जो जैसे मक्खियों की जो आवाज़ होती है भनभनाहट की, तो जो उस टाइप की आवाज़ होती है, चाहे मच्छर, जो मच्छर होते हैं, मक्खियाँ होती हैं, जो इनकी, मधुमक्खी की, जो ऐसे कीड़ों की जो आवाज़ निकलती है भन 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 भन, उसे क्या बोलते हैं, गुंजन या भनभनाहट। तो हम मीन्स क्या होता है बच्चों, भनभनाहट या भनभनाना या गुंजन भी बोल सकते हैं। तो ये आज हमने क्या पढ़ा, UG से बनने वाले कुछ वर्ड्स एंड UM से। अब इसके बाद देखिए UN, UP एंड UT, ये 3 रो को हम क्या पढ़ेंगे बच्चों, कल पढ़ेंगे। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।